सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र। बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी, ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमां को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चलना सिखाया। उसमें दरिया का जिक्र होता है, क्योंकि दरिया ने ही मुझे रुकना ना सिखाया। उसमें सुबह का जिक्र होता है, क्योंकि हर नई किरण ने मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर
सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमां को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चलना सिखाया। उसमें दरिया का जिक्र होता है, क्योंकि दरिया ने ही मुझे रुकना ना सिखाया। उसमें सुबह का जिक्र होता है, क्योंकि हर नई किरण ने मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर
सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र। बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी, ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की। जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे। बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी। हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमां को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चलना सिखाया। उसमें दरिया का जिक्र होता है, क्योंकि दरिया ने ही मुझे रुकना ना सिखाया। उसमें सुबह का जिक्र होता है, क्योंकि हर नई किरण ने मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर
दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र। बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की। जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे। बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी। हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमान को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चलना सिखाया। उसमें दरिया का जिक्र होता है, क्योंकि दरिया ने ही मुझे रुकना ना सिखाया। उसमें सुबह का जिक्र होता है, क्योंकि हर नई किरण ने मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे तो एक पल के लिए रुक जाना। हो
सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमां को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चलना सिखाया। उसमें दरिया का जिक्र होता है, क्योंकि दरिया ने ही मुझे रुकना ना सिखाया। उसमें सुबह का जिक्र होता है, क्योंकि हर नई किरण
मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे, तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमान को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे
की हर नई किरण ने मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे, तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकल कर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमां को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता
उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे, तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमान को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे
उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे, तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमां को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चल
समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे, तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू पूरे माहौल को अपना सा बना रही थी। वहाँ किसी को जल्दी नहीं थी, हर चेहरा अपनी कहानी के साथ रोशन लग रहा था। कभी कभी लगता है कि मोहब्बत सिर्फ किसी एक शख्स का नाम नहीं होती। मोहब्बत वो हवा भी है जो बिना आवाज के थकन चुरा लेती है। मोहब्बत वो दुआ भी है जो माँ के लबों से निकलकर बच्चे के नसीब तक पहुँचती है। मोहब्बत वो उम्मीद भी है जो अंधेरी रात के बाद नई सुबह का यकीन दिलाती है। शाम ने जब आसमान को नारंगी और जमुनी रंगों से भर दिया तो पूरा मंजर किसी तस्वीर की तरह लगने लगा। सूरज धीरे धीरे अफक के उस पार चला गया, मगर उसकी रोशनी बादलों पर देर तक मुस्कुराती रही। मुझे लगा कि हर अलविदा के अंदर एक नया सलाम छुपा होता है। रात के आते ही सितारे एक एक करके चमकने लगे। हर सितारा अपनी जगह से रोशनी दे रहा था। किसी को किसी से मुकाबला नहीं था, बस हर एक अपनी पहचान के साथ फलक को खूबसूरत बना रहा था। दिल ने धीरे से कहा इंसान को भी इसी तरह अपनी रोशनी पहचान लेनी चाहिए। मैं जब भी अपनी कहानी लिखता हूँ तो उसमें हवा का जिक्र जरूर होता है, क्योंकि हवा ने ही मुझे चलना सिखाया। उसमें
जिक्र होता है, क्योंकि दरिया ने ही मुझे रुकना ना सिखाया। उसमें सुबह का जिक्र होता है, क्योंकि हर नई किरण ने मुझे उम्मीद का मतलब समझाया। अगर कभी तुम किसी लंबी सड़क पर अकेले चलो और हवा धीरे से तुम्हारे पास से गुजरे, तो एक पल के लिए रुक जाना। हो सकता है जिंदगी उस लम्हे में तुम्हें कोई नया गीत सुना रही हो सकता है तुम्हें एहसास हो के सबसे खूबसूरत सफर वही होते हैं जहां दिल हल्का हो और उम्मीद साथ चल रही हो। सफर की पहली सुबह थी और हवा में एक नया एहसास था। न किसी पुरानी याद का बोझ था, न कल की फिक्र, बस खुले आसमां के नीचे चलने का जुनून था। सूरज धीरे धीरे पहाड़ों के पीछे से निकल रहा था और उसकी पहली रोशनी जमीन पर सुनहरे रंग बिछा रही थी। मैं हर कदम के साथ महसूस कर रहा था कि जिंदगी हर रोज खुद को दोबारा लिखती है। दूर कहीं एक नदी आराम से बह रही थी, ना उससे जल्दी थी ना किसी से शिकायत। हर लहर अपनी धुन में मगन थी। मैंने उसे देखा और सोचा कि दिल को भी इसी तरह बहता रहना चाहिए। जो लम्हा मिल जाए उसे मोहब्बत से जी लेना चाहिए। हवा जब पेड़ों की शाखों से गुजरी तो पत्तियों ने आपस में धीमी सी बात की, जैसे पुराने दोस्त बहुत अरसे बाद मिले हों। उस सरसराहट में एक अजीब सा सुकून था। मैंने आंखें बंद की और उस खामोशी को गीत बनने दिया। रास्ते के किनारे एक छोटा सा गांव था। बच्चे मिट्टी में खेल रहे थे, बुजुर्ग मुस्कुराते हुए बैठकर बातें कर रहे थे और घरों से उठती हुई चाय की खुशबू